गाइस ये कुछ बजीज पैरेट के चिक्स निकले थे जो कि हमने एक केज में इकट्ठे कर लिए हैं। काफ़ी बच्चे जा चुके हैं जहाँ जहाँ बुकिंग थी। बाकी के ये हैं, ये भी आज जाने वाले हैं कानपुर। तो कानपुर भेजने से पहले हमने आपको ये दिखा दिए हैं। ये बर्ड्स हमारे यहाँ के होम ब्रीड है। मोस्टली आप देख सकते हैं इसमें रेड आई निकले हैं, फेलो है इसके अंदर, स्पेंगल भी है, रेनबो भी है, क्रीमिनो भी है, मतलब सब तरीके के मिक्स बच्चे निकल के आए इसमें। पाइड वगैरह सब है इसमें। ऐसे ही अफ्रीकन लव बर्ड की भी ब्रीडिंग स्टार्ट हो चुकी है। काफ़ी सारी बुकिंग आ गई है और काफ़ी सारी बुकिंग आना बाकी है। अगर आप भी बुक कराना चाहते हैं तो आप हमसे जल्द से जल्द कांटेक्ट कर सकते हैं।